Good morning. Today we are starting English vowel sounds A. क्या स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग वॉवेल साउंड्स वॉवेल। लास्ट वीडियो में मैंने आपको वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स के बारे में बताया था। ए ई आई ओ यू ये सब क्या होते हैं, वॉवेल्स होते हैं, ठीक है। एंड जो बाकी जो बचते हैं सारे अल्फ़ाबेट्स वो होते हैं कॉन्सोनेंट। तो यहाँ पर अभी हम वॉवेल साउंड्स करेंगे, ठीक है। तो वॉवेल साउंड किस तरह से करते हैं, जैसे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, देखो कैट, तो कैट, ठीक है। तो यहाँ पर ए की मात्रा आ रही है, क्या आ रहा है, ए। साउंड कौन सा आ रहा है, ए। जैसे कैट, रेड, ये BAT बैट, यहाँ पर रेड वर्ड्स दिखाई दे रहा है। या रेड वर्ड्स में क्या है, सारे वॉवेल साउंड्स लिखे हुए हैं। ये देखो BAT बैट, CAT कैट, RAT रेड, HAT हेड, MN मैन, ठीक है। तो ये सारे कौन से हैं, फोनेटिक टेल्स है जिनको हम वॉवेल साउंड्स बोलते हैं ए। जिस तरह से हम राइम्स रीड करते हैं ना, राइम्स पढ़ते हैं और लास्ट में एक जैसे वर्ड्स आते हैं, तो यही वॉवेल साउंड्स हमें कंप्लीट करने हैं। यहाँ पर भी आप देखिए BAG बैग, जैम जैम, CAT SAT सेट, RAT रेड, TAP टैप, CAN कैन, RAN रैन, TAN टैन, CAB कैब, PAN पैन, MAT मैट, BAT बैट, HAT हैट, FAT फैट, GAP गैप, LAP लैप, MAP मैप, MN मैन, FN फैन, VN वैन, ठीक है। तो यहाँ पर सारे वर्ड्स कौन से आए, ए साउंड्स के वर्ड्स है। अब यहाँ पर आपको नीचे सब फिलिंग वर्ड्स दे रखे हैं, तो फिल इन ए एंड रीड। ये क्या करना है, यहाँ जो फिल बॉक्सेस दे रखे हैं ना, ये जो बॉक्स दे रखे हैं यहाँ पर, ये स्पेस दे रखा है ना, इन स्पेस में हमें क्या भरना है, ए फिल करना है और उसको रीड करना है। अब कैसे फिल करेंगे, देखो मैं आपको बताती हूँ कैसे फिल करेंगे। यहाँ पर ये जितना भी स्पेस दे रखा है इन सब में आपको ए हमने बनाना सीखा था, ठीक है। तो ए यहाँ पर क्या लिखा है, ए, तो आप कैसे बनाओगे, ये ए, तो क्या बन गया ये ARM आर्म। फिर M और N है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, ए, MN मैन। फिर P एंड N लिखा है तो PAN पैन, BA, जी सभी प्लेस पर आपको ओनली ए ही फिल करना है, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में इसने दे रखा है कि फिल इन ए। BAG बैग, MAT मैट, NAP नैप, आए समझ में। इसी तरह से यहाँ पर भी देखिए नेक्स्ट में ANT एंड, TAN टैन, JM जैम, DAD डैड, FAT फैट, FN फैन। तो यहाँ पर हमने क्या फिल किया है स्टूडेंट्स, ए। यहाँ पर मैं एक बार फिर आपको पूरा फोनेटिक्स में साउंड दिखा देती हूँ। ये सभी प्लेस पर आपको ए फिल करना है। अब तो छोटी वर्ड्स हो गया इसलिए फिल नहीं हो पाएगा, मैंने आपको सब पे फिल करके बता दिया है कि इन सारी प्लेस में हमको ए फिल करना है, ओके। तो ये क्या है, साउंड ऑफ ए, वॉवेल साउंड्स कहते हैं इसको, ए। ओके स्टूडेंट्स, बाय। इसकी प्रैक्टिस आपको कंप्लीट करते रहना है।